क्या मांग रहा है इसके? थोड़ा 15,000 रुपये का बच्चे के। चालक करना पड़ेगा, मर जाएगा बच्चा। खाली बच्चा खाली बच्चा नहीं बच रहा। 3,000 कितना खाली बच्चे थे? अबे 200,000 में बड़े बिक रहे हैं इधर यार। इतना बच्चा नहीं बचे। लो बोलो वापस दे देंगे। सारा माल भी बच्चे मेरे भाई को देसी है, अगर दोबारा 2,500-3,000 यार ये लड़का के पास खड़े होंगे तो सामने जाओ ना। जोड़ो में अपने डाले में यार। मेरे दोस्त का 3,000 रुपये में जोड़ा दूंगा ना मैं। जाओ आपको 2.5 बंडों में तो 500 आपको खुशी दे दूंगा, 2.5 में आप उससे घर का बच्चा नजर आ रहा है, छोटा बच्चा जल्दी बन जाएगा। ये 8,000 महंगी मुर्गी है। महंगी मुर्गी होता है सस्ता मुर्गी, ये महंगी मुर्गी। ये चौधरी साहब ने, चौधरी साहब से मित्र ने